अरे बेबी आई लव यू। अरे मीना देखो मेरे पास सोना है, तुम तो मेरे पास आ जाओ। अरे भिखारी भग यहाँ से, मैं तो अपने नए पति के पास जाऊंगी। अरे मीना ने मेरा मजाक उड़ाया, अब मैं उसे अमीर बन के बताऊंगा। चलो इस सुरंग के अंदर चला जाता हूँ, इसके अंदर बहुत सारा सोना होगा। अरे यहाँ पर तो एक लड़की है, चलो इसकी मदद करता हूँ। अरे तुमने मुझे बचा लिया, चलो मैं तुम्हें सोना दे देती हूँ। अरे मुझे भी सोना मिल गया, अब जल्दी से मीना के पास जाता हूँ। अरे मीना इधर देखो, मेरे पास भी सोना है। अभी भिखारी ये तो बहुत कम है, देख मेरे पास बहुत सारा खजाना है। अरे बहुत हो गया, अब मैं भी खजाना ढूंढूंगा। दोस्तों आप सब वीडियो को लाइक कर सब्सक्राइब कर देना, तब तक हम खजाना ढूंढते हैं। अरे वाह ये तो बहुत सारा खजाना है। अरे राजू मैं आ गई, मैं तुम्हारे साथ ही रहूंगी। अभी भग यहाँ से, मैं अपने नई बीवी के साथ रहूंगा, तेरी अब कोई जरूरत नहीं।